जय श्री राम। श्री मनोकामना सिद्ध हनुमानजी मंदिर महुआ आज रोज तारीख 16 સપ્ટેમ્બર 2025 रोज बटुक भोजन राखवामां आवेल छे। बटुक भोजननी प्रसादीमां गुंदी गाठिया तथा सेव खमणनी प्रसादी राखवामां आवेल छे। बटुक भोजनना दाता भावनगरथी अंकुर मेडिकलवाळा डिम्पलभाई शाह तरफथी बटुक भोजन राखवामां आवेल छे। जय श्री राम। जय काल भैरव दादा। जय श्री राम। श्री मनोकामना सिद्ध हनुमानजी मंदिर महुआ अमारी आ चेनल ने तमे फॉलो करो, सब्सक्राइब करो और शेर करो, जेथी करीने अमे तमारी सामे आवा ने आवा बटुक भोजन लई आवीए। जय श्री राम। जय श्री राम। श्री मनोकामना सिद्ध हनुमानजी मंदिर महुआ अमारी आ चेनल ने तमे फॉलो करो, सब्सक्राइब करो और शेर करो, जेथी करीने अमे तमारी सामे आवा ने आवा बटुक भोजन लई आवीए। जय श्री जय श्री राम। श्री मनोकामना सिद्ध हनुमानजी मंदिर महुआ आज रोज तारीख 16 સપ્ટેમ્બર 2025 रोज बटुक भोजन राखवामां आवेल छे। बटुक भोजननी प्रसादीमां गुंदी गाठिया तथा सेव खमणनी प्रसादी राखवामां आवेल छे। बटुक भोजनना दाता भावनगरथी अंकुर मेडिकलवाळा डिम्पलभाई शाह तरफथी बटुक भोजन राखवामां आवेल छे। जय श्री राम। जय काल भैरव दादा। सीताराम। सीताराम बोलता है जो बेटा। बस सीताराम बोलो, सीताराम बोलो। हेलो बापा, हेलो माताजी, हेलो मावतर। हेलो बेटा, हेलो। जय श्री राम। आज तो बटुक भोजन भावनगर थी अंकुर मेडिकल डिम्पलभाई शाह तरफ थी। जय श्री राम। हेलो बेटा, हेलो, प्रसादी लेता जाओ। अरे वाह, આવી ગયા। ओ बेन, हेलो बापा, हेलो। हेलो बेटा, हेलो हेलो बाबा, सीताराम बोलता जाओ। आलोक भाई, अमित भाई, सीताराम बोलता जाओ। हेलो बेटा, हेलो।
જય શ્રી રામ. શ્રી મનોકામના સિદ્ધ હનુમાનજી મંદિર મહુવા. બટુક ભજનનું સેવા મંડળ, ઓમ મકવાણા, આલોક ગુજરિયા, ચિરાગ પરમાર, અમિતભાઈ પરમાર અને હું ઘનશ્યામ કનૈયા